Welcome viewer to the video dealing with examination anxiety. Let me give you my introduction. I am Professor NK Chadha, former professor head psychology department University of Delhi and at present working as head Bureau of Psychology Chanakya IES Academy. Today I will be talking with you what are the symptoms, physical or psychological, through which you can identify that one is undergoing examination anxiety, and then to prepare yourself before going to the class and also during the class to manage or reduce your examination anxiety to be more effective in handling the questions in the examination. Exams hone se kuch din pehle ya examination hall mein baithte hi examination anxiety ka level unka increase ho jata hai. Sabse pehle ye understand karna, it's very important for us to understand that what is examination anxiety or what are the symptoms. Mujhe hai ya nahi hai, ye issue hai. Aur mostly ye dekha gaya hai ki jin bachchon ko exam ki anxiety bahut hoti hai, unse agar pucha jaye to unme ek tendency, bahut strong tendency hai denial ki, nahi mujhe to nahi hoti, mujhe to koi fark nahi padta. Jitni zor se wo, jitne pressure se wo aapko ye kahenge ki mujhe examination anxiety nahi hoti, iska meaning ye nahi hai ki unko nahi hoti, unko actual mein hoti hai, lekin wo denial karte hain. Denial is a very very common phenomena. Let's not deny it. If we have examination anxiety, it's a natural process. It happens to many people, but that does not mean we deny it. There are symptoms. There are some symptoms, we call it psychological symptoms. There are other symptoms which are physical symptoms. Agar mere paas wo symptom mujhe pata lage wo kaun se hain, main kuch important symptom aapke sath aaj baat karunga taki aapko ye pata lagega ki mujhe examination anxiety hai. It's a kind of diagnosis. Agar mujhe ye pata lag jaye ki mujhe examination anxiety hai, tabhi to main method lagaunga, tabhi to I will try to overcome it. Aisi koi cheez nahi hai. As a psychologist, main guarantee se keh sakta hu aapko, ऐसी कोई चीज़ है जिसको आप ओवरकम नहीं कर सकते, कंट्रोल नहीं कर सकते, कोप नहीं कर सकते. यू हैव द एबिलिटी, यू हैव द कैपेसिटी टू कोप इट. लेकिन पहले मैं देख तो लूँ, पहले मैं जान तो लूँ क्या मुझे है या नहीं है. साइकोलॉजिकल सिम्टम में सबसे पहला सिम्टम आपके पास आएगा कि नर्वसनेस होनी शुरू हो जाएगी. आप एक जगह आपकी आईज, आपका माइंड कंसनट्रेट नहीं करेगा, आपका माइंड फ्लक्चुएट करना शुरू कर देगा. आप अगर चैप्टर के ऊपर ध्यान करेंगे, टॉपिक पर ध्यान पढ़ने के लिए, आप क्या देखेंगे कि आपका मन भटक रहा है वहाँ से. ये भी एक सिम्टम है. दूसरा सिम्टम, आपको अपने पर ही कॉन्फिडेंस लेवल आपका लो होना शुरू हो जाएगा. आपको अपने पर विश्वास आप खोना शुरू कर देंगे. आपने सब कुछ पढ़ा हुआ है, आपको ऐसा लगेगा कि जैसे वो मैंने भूल गया हूँ, मुझे कुछ भी याद नहीं है. आपने उस प्रॉपर प्रेपरेशन किया उसका, आपने लिख कर भी देख लिया, आपने अपने आप को टेस्ट भी करके देख लिया, लेकिन एग्ज़ाम के अंदर जाने से पहले या ड्यूरिंग एग्ज़ाम के अंदर बैठने के बाद आपको लगता है कि मुझे तो कुछ नहीं आता, मैं तो ब्लैंक हो गया हूँ. आपके जो प्लेट है, माइंड में प्लेट्स लगी हुई है, आपको लगता है बिल्कुल अरे उसमें जो कुछ लिखा हुआ था आपका वो सारा का सारा अरेस हो गया. एक कॉन्फिडेंस लूज़ करना शुरू कर देंगे. उसके बाद आपको सिम्टम्स आपको दिखाई देगा कि आपका मन कुछ करने में नहीं लगेगा. इन दी सेंस दैट कई बार कुछ लोगों का मन क्राई करने को करता है, मैं क्राई करूं, वो क्राई भी कर जाते हैं. और अगर उनको उस समय कुछ बताया जाए, कहा जाए, अगर आपको ये बताया जाए कि नहीं आप कर सकते हैं, लेकिन बार बार हम रिपीट करेंगे, नेगेटिव थॉट को लेकर आएंगे, नहीं अपने पास के साथ कंपेयर करना शुरू कर देंगे. पास में ये हुआ था तब मुझे ऐसा हुआ था, मेरा सब वो भूल गया, पेपर छोड़ कर आ गया, 50% पेपर छोड़ दिया, 30% पेपर मैंने किया नहीं. ये आपके साइकोलॉजिकल सिम्टम्स हैं. फिजिकल सिम्टम्स भी हैं. फिजिकल सिस्टम में सबसे इंपॉर्टेंट सिस्टम जो पहले आने लगता है वो हेडेक होता है. इट कैन बी माइल्ड हेडेक. हेडेक दैट मीन्स कि आपका सिर दर्द बहुत जोर से होगा. इट कैन बी माइल्ड आल्सो. आपको माइल्ड हेडेक सा लगेगा और आप अपनी बॉडी को, अपने सिर को यूं करके पकड़ने लगेंगे. अच्छा भला काम करते हैं, यू जस्ट स्टार्ट कैचिंग योर हेड लाइक दिस, यू नो, और स्टार्ट हिटिंग लाइक दिस योर हेड, यू नो, इन दैट, और स्टार्ट. ये सिम्टम है जब आप जोर से टेबल पर मारना शुरू कर देंगे और बॉडी को कभी इधर से उधर, उधर से उधर रोटेट करना शुरू करेंगे, नेक को इधर से उधर करेंगे, ये आपके एक फिजिकल सिम्टम्स है जिसको देखना पड़ेगा. मौसम बहुत अच्छा है, एयर कंडीशन में कमरे में बैठे, लेकिन स्वेटिंग आनी शुरू हो जाएगी, पसीना आ रहा है आपको, कोई कारण नहीं बन रहा पसीने का, वेदर बहुत अच्छा है, या रूम में बैठे एयर कंडीशन लगा हुआ है, लेकिन आपको
स्वेटिंग से आनी शुरू हो जाएगी, ये आपका एक फिजिकल सिम्टम है। सांस जोर जोर से लेना शुरू करेंगे, भाग कर आप नहीं आए, जॉगिंग आपने नहीं की, लेकिन करते करते आपका सांस ऊपर नीचे ब्रीदिंग ट्रबल आनी शुरू हो जाएगी, आपको सांस ऐसे लगेगा यू आर जैसे शॉर्ट अप है, ये एक सिम्टम भी है। टेम्परेचर, बॉडी का टेम्परेचर ऑल ऑफ ए सडन या तो बढ़ जाएगा, फीवर नहीं है आपको लेकिन ऐसा लगेगा जब बॉडी मेरी बहुत गर्म है, नेक पर हाथ लगाएंगे, हाथ में हाथ लगाएंगे, अपनी बाजू पर लगाएंगे हाथ, तो आपको ये हॉट सी महसूस होगी। नॉट ओनली हॉट, बॉडी लुक्स कोल्डर देन व्हाट एक्चुअली सपोज टू बी। तो दोनों तरह के सिम्टम है उसके अंदर आपका। फिर कुछ लोगों के अंदर क्या होता है फिजिकल सिम्टम, डायरिया, उल्टी आनी शुरू हो जाती है, लूज मोशन आनी शुरू हो जाते हैं, ये भी आपके फिजिकल सिम्टम्स हैं। इसके अगर इन फिजिकल सिस्टम को नोटिस कीजिए, ये नोटिस कीजिए, इसको इग्नोर नहीं करना। मैं इसलिए बता रहा हूँ, अगर मेरे में सिम्टम ये आ रहे हैं, मैं सोच नहीं पा रहा, लेकिन ये फिजिकल सिम्टम या मेरे साइकोलॉजिकल सिस्टम, मैंने आपको बताया कॉन्फिडेंस लूज करना, कंसंट्रेशन नहीं कर पा रहा, ये आपके साइकोलॉजिकल सिम्टम। अगर आपको ये साइकोलॉजिकल सिम्टम से लगने लगे तो इसका मतलब एग्जामिनेशन एंग्जाइटी की स्टेज है आपकी। अगर आपने अंडरस्टैंड, वांस यू अंडरस्टैंड द एग्जामिनेशन एंग्जाइटी, तो नेक्स्ट स्टेप विल बी हाउ टू रिड्यूस इट। एक चीज हो जाना बात है, कुछ मुझे कुछ तकलीफ है किसी तरह की, मैं समझ रहा हूँ कहीं मेरे बॉडी में कहीं कट लग गया, मुझे दिखाई दे गया वहाँ पर, अब इसका मुझे इलाज भी तो करना है ना, ट्रीटमेंट तो करना है। इसी तरह से एग्जामिनेशन एंग्जाइटी का हम ट्रीटमेंट की तरफ चलेंगे। हैबिट फॉर्मेशन, सबसे पहले जनरल प्रेपरेशन में आपको हैबिट फॉर्मेशन, जैसे आप खाने की पीने की हैबिट बनाते, दिन में सुबह इतने बजे खाना अपने या इतने से इतने बजे खाएंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे, लंच करेंगे, एक एक रूटीन बना लिया आपने, सुबह उठे हैं आपने हैबिट बना ली, सुबह उठकर आपने वॉशरूम गए, नहाए धोए, कपड़े डाले, एक देख, इसी तरह से आपको स्टडी की हैबिट बनानी पड़ेगी। स्टडी का एक फॉर्मूला बनाना पड़ेगा कि आपको स्टडी करनी है, ये जनरल मतलब पूरा, नॉट एट द एंड, जस्ट नॉट बिफोर द एग्जामिनेशन, बट यू हैव टू प्रिपेयर मच बिफोर, ओवर मंथ्स और ओवर ईयर यू हैव टू, एक वो उसका अपनी पार्ट का, लाइफ का पार्ट बना दीजिए, एक हैबिट फॉर्मेशन में ले आइए उसको, ये आप जनरल प्रिपरेशन के लिए। दूसरा, सबसे बड़ी दूसरी बात जो दिखाई देती है जिसको ध्यान रखना पड़ेगा, मैनेजिंग टाइम। कुछ टॉपिक पर हम इतना ज़्यादा टाइम स्पेंड कर देते हैं कि दूसरे टॉपिक पर हमारे पास टाइम नहीं बचता, हमें पहले टाइम को बजटिंग करना अच्छी तरह से, किस टॉपिक पर कितना टाइम लगाएंगे हम, कितना टाइम हम दे सकते हैं। इंटायर सिलेबस को, अपने कोर्स को आप डिफरेंट कंपोनेंट में बांट लीजिए, एंड उसकी कंपोनेंट में बांटने के बाद कितना मटेरियल उसके अंदर आपके पास है, और प्लस उसको क्वेश्चन की प्रोबेबिलिटी कितनी है वो भी देखनी है आपको, क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। अगर ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है और ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन आता है उसके अंदर, इसका मतलब मुझे मैक्सिमम टाइम उसके अंदर रखना है। जिस टॉपिक की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है और जहाँ बहुत छोटा टॉपिक है या कम नंबर का आएगा, ऑब्वियसली मुझे उसके लिए कम टाइम देना है। आमतौर पर ये देखा जाता है कि बच्चे ज़्यादा टाइम सिंपल क्वेश्चन पर लगा देते हैं, छोटे टॉपिक पर लगाते हैं, और जो बड़ा टॉपिक आता है उसको हम डिले करते रहते हैं, ये बड़ा लंबा है, ये बहुत मुश्किल है। मुश्किल कुछ नहीं है, मैंने माइंड में डाल लिया, मैंने थॉट में डाल लिया, दिस इज डिफ़िकल्ट। अगर मैंने ये पहले सोचा ये डिफ़िकल्ट, ऑब्वियसली वो डिफ़िकल्ट होगा। अगर मैंने ये माइंड से निकालना मुझे, इसलिए डिफ़िकल्ट चीज़ को पहले अटैम्प्ट कर लीजिए आप, उसके अंदर इसका मतलब प्रॉपर्टी है, थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा उसको पहले अटैम्प्ट कीजिएगा। तो टाइम मैनेजमेंट आपका सेकंड जनरल मेथड है जिसका ध्यान रखना आपको। देन मटेरियल को ऑर्गेनाइज करना थर्ड पॉइंट है, मटेरियल को डिफरेंट सेगमेंट के अंदर ऑर्गेनाइज कीजिए, कि वो मटेरियल इकट्ठा कर लीजिए, उसको एक बिल्कुल शेल्फ की तरह रख लीजिए अपने पास, और फिर उसके अंदर से ऐसा ना कि मटेरियल ढूंढने में, एग्जामिनेशन एंग्जाइटी वाले बच्चों में ये देखा गया, ये मैंने बहुत एक्सपीरियंस किया जब मेरे पास क्लाइंट केस आए, तो देखा कि मटेरियल उसके पास पड़ा हुआ है लेकिन उसको निकालने में ढूंढने में वो एक घंटा लगा देता है, दो घंटे लगा देता है, और पढ़ने के लिए टाइम ही नहीं बचता उसके पास। तो ये आपका पूरा शेल्फ मतलब फाइल एकदम प्रॉपर बनी होनी चाहिए सिस्टमेटिकली, ताकि उसके अंदर मटेरियल को आप निकाल पाए, इसी का ध्यान रखिएगा। फोर्थ पॉइंट, आउटसाइड प्रेशर। हम बहुत सारे आउटसाइड प्रेशर में रहते हैं, आउटसाइड प्रेशर का मतलब हम कंपेयर करते हैं, हम दूसरों के साथ कंपेयर करते हैं, अपने सिबलिंग के साथ करते हैं, दोस्तों के साथ करते हैं, यार उसने इतना कर लिया, वो इतना कर गई होगी, तो हम उस प्रेशर के अंदर, या वो क्या सोचेगा उसके अंदर, या पेरेंट्स क्या सोचेंगे, इट्स योर कैरियर,
यू हैव टू टेक ए डिसीजन. तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आउटसाइड प्रेशर को एज मच एज पॉसिबल ट्राई टू थ्रो इट अवे. देन लास्ट पॉइंट, रिव्यू योर पास्ट परफॉर्मेंस. अब जो करने चाह रहे हैं, आप पास्ट परफॉर्मेंस को माइंड में रखिए. पास्ट परफॉर्मेंस में आपने क्या किया था और कितना अटेन हो गया था, लेकिन वो टारगेट के काबिल नहीं था, उसमें कम था, इसका मतलब मुझे टारगेट में जाने के लिए अब और प्रिपेयर करें. ये तो आपकी प्रेपरेशन बिफोर दी एग्जामिनेशन है. अब मैं आपको बताता हूँ सेकंड एरिया कि ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन, जब एग्जामिनेशन हॉल के अंदर आप चले जाएंगे तो आपको किस तरह से उसके अंदर प्रिपेयर करना है. इंटर टू द एग्जामिनेशन हॉल और सिट ऑन द टेबल एंड चेयर इन द एग्जामिनेशन हॉल विद फुल कॉन्फिडेंस बाई सेइंग योरसेल्फ यू कैन डू इट, यू कैन डू इट, यू कैन डू इट. माइंड में ये मत लेकर आइए यू कांट डू, यू कैन डू इट एंड यू हैव द एबिलिटी टू डू इट. इस चीज को ध्यान के रखिएगा. देन बी प्रिपेयर्ड ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन. आपकी प्रेपरेशन होनी चाहिए अटेम्प्ट करते हुए. बीच में कुछ पॉइंट भूल सकते हैं आप, माइंड से ब्लैंक हो सकते हैं बिकॉज टाइम प्रेशर आपके पास है. एग्जाम के अंदर बैठे, पेपर आपके हाथ में आ चुका, टाइम प्रेशर, उसे भूलना इट्स वेरी नेचुरल प्रोसेस. पर उसके अंदर इतना मत इन्वॉल्व हो जाइए कि आपका टाइम वेस्ट हो जाए. अगर आपको कहीं ऐसा लगे क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हुए कि आप स्टक कर गए उस क्वेश्चन के अंदर, भूल रहे हैं, माइंड से नहीं निकल रहा, प्लीज़ स्किप कीजिए, थोड़ा स्पेस रखिए आंसर शीट पर, उतनी जगह छोड़ दीजिए और नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव कर जाइए. जब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे दीजिए ऑल प्रोबेबिलिटी थिंग्स विल रिटर्न बैक टू योर माइंड. जो ब्लैंक हुआ थोड़ी मोमेंट के लिए वो रिटर्न बैक होगा. जब वो रिटर्न बैक होगा तो देन यू स्टार्ट अटेम्प्टिंग दैट. अवॉइड थिंकिंग विच इज नेगेटिव. एग्जामिनेशन के अंदर बैठे हुए बच्चों को ये लगता है, बहुत टाइम पर हमने देखा, ये लगता है कि अगर दूसरे बच्चे ने किसी ने एक्स्ट्रा शीट ले ली तो एग्जाइटी लेवल बढ़ जाता है. उसने दो शीट्स ले ली, उसने एक शीट ले, मैं तो एक ही अभी कर रहा हूँ. आप अपनी पेस से, अपनी स्पीड से उसको करिएगा और डोंट गेट इन्फ्लुएंस बाय दैट. बहुत बार ऐसे होता है कुछ बच्चे पहले छोड़ कर चले जाते हैं और मन में ये आता है, हम ये सोचते हैं कि अगर मैंने पहले दिया होता तो शायद आई वुड हैव बीन फर्स्ट. मेरे से पहले दूसरे ने कैसे दिया. उस प्रोसेस के अंदर हमने जो लिखना होता है उसको भी हम भूल जाते हैं, जो प्रोड्यूस करना होता है उसको भूल जाते हैं. ये बहुत बारी हुआ है, ये बहुत बारी बड़ा कॉमन सिम्टम है, आपको बता रहा हूँ बच्चों के अंदर है. इसको काइंड टू अवॉइड सपोज. ठीक है, आपके पास 3 आवर का टाइम है, 2 आवर का टाइम है, जितने आवर का एग्जामिनेशन क्वेश्चन पेपर है आपको उसके अंदर अटेम्प्ट करना है उसको. दी अनदर पॉइंट, बिफोर स्टार्ट राइटिंग एनी आंसर काइंडली डिवाइड विच टॉपिक विच क्वेश्चन यू विल अटेम्प्ट फर्स्ट सेकंड थर्ड. मार्क देम ऑन द क्वेश्चन पेपर कि आप इस ऑर्डर में करना चाहते हैं, और जिस क्वेश्चन को आपको बहुत अच्छी तरह जिसका आंसर आता है उसको पहले अटेम्प्ट कीजिए ऑब्वियसली, और टाइम भी मैनेजमेंट कीजिए उसके लिए, टाइम भी कम रखना होगा. वो तो आपका ऐसा क्वेश्चन है कि जो बिल्कुल आपको एकदम आपके सामने पड़ा हुआ, आपको बस प्रोड्यूस करना है उसको फटाफट, तो फास्ट स्पीड से उसको प्रोड्यूस करना है. जिस क्वेश्चन में थिंकिंग इन्वॉल्व होगी उसके लिए ऑब्वियसली आपको टाइम बस्टिंग करनी पड़ेगी, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम रखना पड़ेगा. इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा. दिस विल हैव को जैसे उन क्वेश्चन को अटैम्प्ट करते जाएंगे साइकोलॉजिकली आपको लगेगा मैंने 20% कर दिया, 30 कर दिया, 40 कर दिया, 60 कर दिया. आपको एक मोटिवेशन अंदर से ड्राइव आएगी कि नो आई एम रीचिंग टू द एंड. और अगर आपने डिफिकल्ट वाले को पकड़ लिया जिसमें टाइम ज़्यादा लगा दिया, ऑब्वियसली 1 घंटा 3 घंटे में से लग गया, हो सकता है एक ही क्वेश्चन अटैम्प्ट हुआ तो आपको एंग्जाइटी बढ़ जाएगी आपकी. तो एंग्जाइटी बढ़ी नहीं थी, एंग्जाइटी को आपने बढ़ा दिया था. यू आर रिस्पॉन्सिबल, नोबडी इज रिस्पॉन्सिबल. इसको आपको ओवरकम करना है. अनदर थिंग, प्लीज़ कीप इन माइंड दैट हैव प्रॉपर स्लीप बिफोर एग्जामिनेशन. पूरी पूरी रात बच्चे पढ़ते हैं, सुबह एग्जामिनेशन देना है. When your body is not properly relaxed, it's not taken proper sleep, how you can answer it? You can't answer it. Have proper sleep, deep sleep, 4 hours, 5 hours, 6 hours, जितनी भी आवर आपकी रिक्वायरमेंट है उसको. और एग्जामिनेशन हॉल के अंदर जाने से पहले 1-2 घंटे पहले बिल्कुल आप पढ़ना छोड़ दीजिए सब कुछ. माइंड फ्रेश, न्यू चीज़ को मत पढ़िएगा. न्यू चीज़ को पढ़ने से क्या होगा, पुरानी चीज़ जो कि उस पर प्रेशर पाएगा उसको फॉरगेटिंग की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी, इसलिए आप उसको थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा. ये कुछ जनरल टिप्स हैं. अब स्लोली इन माई नेक्स्ट लॉट ऑफ वीडियोज टाइम टू टाइम शॉर्ट वीडियो एंड नेक्स्ट वीडियो के अंदर बेसिक क्वेश्चन जो सामने आपके आएंगे उसको कैसे ओवरकम करना, मैं एक एक करके क्वेश्चन जो फ्रिक्वेंटली आस मेरे 40 साल के एक्सपीरियंस से मुझे बच्चों ने पूछे हैं, मेरे क्लाइंट से पूछे हैं, आई विल डिस्कस अबाउट दो टॉपिक्स पे जो वन पे. गुड लक फॉर योर फोर्थ कमिंग एग्जामिनेशन. थैंक यू.
Subscribe to our channel and click on the bell icon to get latest updates on upcoming videos.